दोस्तों ये हमारे पास आई है रेंज रोवर वीवो, ठीक है। इसका इंजन का आवाज़ है, इंजन के में अंदर आवाज़ है इसका, ठीक है। इसका तेल वगैरह सब कुछ पूरा है, हमने चेक किया, तेल है, ठीक है। लीटर का पानी भी है, सही है। हाँ, लेकिन इसका इंजन आवाज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, ठीक है। रेंज रोवर है, रेंज रोवर, ठीक है। अभी आपको गाड़ी दिखाते हैं अंदर से, ये अंदर से गाड़ी है, ठीक है। रेंज रोवर, इसका इंजन ख़राब हुआ है, इसका इंजन हम चेंज करेंगे। अब आप स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो देंगे इसका, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो देंगे इसका, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दिखाएंगे इसका इंजन कैसे खोलना है, कैसे नीचे डाउन करना है, ठीक है। हम आपको सब कुछ दिखाएंगे। देख रही है इसका इंजन है, ये 4 सिलेंडर इंजन है, डबल टर्बो है इसमें, ठीक है। ये इसका टर्बो है, एक ये लगा हुआ है, एक ये नीचे लगा हुआ है, ठीक है। ट्विन टर्बो पावरफुल इंजन है, डीजल, ठीक है। इसका हम स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो देंगे।